Hello students, I am Ruchika from English Academy. We are discussing 2018 board paper of English, and in question number 10 in the English literature section, you get a question based on the reading text and it is an 8 mark question. So 8 marks ki question ko kaise solve karna hai, aaiye dekhte hain. Question आता है, you have to answer it in 100 to 120 words. It's an 8 mark question. आपको internal choice भी दी जाती है. दो questions में से आपको कोई भी एक attempt करना होता है. 2018 के question number 10 में question की options थी. Question number 1, Patol Babu film star by Satyajit Ray emphasizes the valuable contribution of a mentor in changing a negative mindset into a positive one. Describe how Mr. Pakrashi's advice helps Patol Babu in performing his role. As I have told you earlier also, literature pe based koi bhi question answer karne ke liye aapko pura chapter, puri story acche se pata honi chahiye. Ab ye jo story thi, Patol Babu film star, ye Patol Babu ki kahani thi. To is answer mein humne Patol Babu ka sara jo lifespan hai, usse short mein cover karna hai. Let us see briefly the points that we'll write in this answer. First of all, we'll say that Patol Babu was a stage artist when he was young. Wo stage pe perform karte the. In those days, his mentor was Mr. Pakrashi. Then when Patol Babu got a job, he left acting. Then we will write, after many years had passed, one of his neighbor told him that there was a role, a short role in a film, and he had suggested Patol Babu's name. So Patol Babu was very excited because after so many years, he got an offer to work as an actor, which was a passion for him. And then we will say कि ये जो रोल था उसके लिए उन्होंने कैसे तैयारी की एंड कैसे उनके मेंटर की बातों ने उन्हें हेल्प किया. उनका जो नेगेटिव एटीट्यूड था कि अरे इतना छोटा सा रोल है, सिर्फ एक एक्सप्रेशन ओह बोलना है, जो कि पटोल बाबू को एकदम सेंसलेस लगा. उन्हें ऐसे लग रहा था कि ये तो कुछ भी नहीं है और ऐसे ये लोग उनका मजाक उड़ा रहे हैं. लेकिन फिर जब उन्हें अपने मेंटर की बातें याद आई कि उन्होंने उन्हें कहा था कि एक एक्टर का यही काम होता है कि छोटे से छोटे रोल को भी वो कितने अच्छे से निभाता है, कितनी जान डालता है, ये सब बातें जब उन्हें याद आती हैं तो कितना प्रैक्टिस करते हैं वो अपने इस एक्सप्रेशन को सही तरीके से डिलीवर करने के लिए, कितनी मेहनत करते हैं, उसमें कितना एफर्ट डालते हैं और अपनी सेटिस्फेक्शन से, अपनी दिल की तसल्ली से इस रोल को निभाते हैं. तो उनके इस नेगेटिव एटीट्यूड को पॉजिटिव बनाने में उनके मेंटर की जो कही हुई बातों का रोल है उस पे आपने स्ट्रेस करना है. तो यहाँ पे आप डिटेल में वो बातें बताएंगे जो मिस्टर Pakrashi ने पटोल बाबू को कही थी. एंड दिस इज हाउ यू विल राइट द आंसर इन 100 टू 120 वर्ड्स. नाउ द सेकेंड ऑप्शन वॉज, टाइम हम्बल्स इवन द ग्रेटेस्ट ऑफ द ग्रेट, वन शुड कल्टिवेट द क्वालिटी ऑफ ह्यूमिलिटी. Describe how time has reduced the mighty Ozymandias to nothing. ये question Ozymandias poem पर based है. इसमें जो first sentence है, time humbles even the greatest of the great and one should cultivate the quality of humility. ये जो sentence है, ये Ozymandias की poem से कैसे relevant है? So in this question, we have to write about the relevance and importance of time. टाइम के साथ कैसे कोई भी बदल जाता है, एक गरीब अमीर बन जाता है, एक राजा रंक बन जाता है. टाइम सबको खत्म कर देता है, टाइम के साथ लोग मर जाते हैं, नए लोग पैदा हो जाते हैं. सो द ग्रेटनेस ऑफ टाइम हैज टू बी एम्फसाइज्ड ऑन, बिकॉज इन द पोएम Ozymandias ऑल्सो वी गेट टू सी द इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम. टाइम की पैसेज के साथ ही जो Ozymandias किंग का स्टैचू था वो खत्म हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, रुइन बन जाता है. एंड दिस शोज अस द इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम. एंड देन वील गो इन अ डिटेल ऑफ व्हाट वी हैव रेड इन द पोएम. इन द पोएम वी कम टू नो दैट
Whenever a traveler passes by the statue, what does he get to see? He gets to see the ruins of the statue. वहां पे उसका फेस गिरा हुआ है, उसकी लेग्स हैं जिनके ऊपर की बॉडी मिसिंग है. तो वो जो स्टैचू है वो टाइम के साथ डिस्ट्रॉय हो गया है और रुइन बन गया है. और नीचे वहां जमीन पर पेडेस्टल पड़ा हुआ है, द प्लेटफॉर्म ऑन विच द स्टैचू हैड बीन इरेक्टेड. एंड पेडेस्टल पे क्या लिखा है? द वर्ड्स आर लुक अपॉन ये माइटी एंड डिस्पेयर. यानी कि ओज़िमांडियास बाकी सब किंग्स को कह रहा है कि तुम इतने पावरफुल बनते हो लेकिन मेरे इस महान स्टैचू को देखो और डिस्पेयर यानी कि होपलेस फील करो, क्योंकि इस स्टैचू से तुम्हें ये रियलाइज होगा कि मैं कितना महान हूं और तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो. लेकिन आज की डेट में क्या है, पेडेस्टल के ऊपर कोई स्टैचू है ही नहीं, स्टैचू तो डिस्ट्रॉय हो चुका है. विच इज अ मॉकरी. द वर्ड्स ऑन द पेडेस्टल आर अ मॉकरी ऑफ किंग ओज़िमांडियास. एंड सो फाइनली यू कैन एंड दैट वन मस्ट नॉट बी प्राउड ऑफ हिज अचीवमेंट्स ऑफ हिज पोजेशंस बिकॉज वन डे विद द पैसेज ऑफ टाइम दे विल बी डिस्ट्रॉयड एंड दे विल एंड. सो लोगों की पावर, लोगों की माइट के ऊपर भी उससे भी ज्यादा पावरफुल क्या चीज है? टाइम. दिस इज वॉट वी आर सपोज टू राइट इन दिस आंसर. एंड दिस इज हाउ यू हैव टू अटेम्प्ट अ क्वेश्चन ऑफ 8 मार्क्स, अ लॉन्ग आंसर क्वेश्चन इन योर इंग्लिश लिटरेचर सेक्शन. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई होप इट वॉज यूजफुल फॉर यू. For more videos, please subscribe to our channel, English Academy.